और वापसी की ओर जाते हुए हम अपना आज का टारगेट लगभग पूरा हो गया है। और ये वादियाँ, ये फ़िज़ाएँ बुला रही हैं हमें। और हर संडे को साइकिलिंग के लिए इससे बेस्ट रूट कुछ नहीं हो सकता। द रूट, अ लवली ट्रैक और शानदार चारों ओर ग्रीन पहाड़ियाँ माँ लखनंदा के छोर पे, और शानदार इन ठंडी हवाओं में साइकिलिंग करते हुए जितना आप व्यू देखेंगे, इस लवली व्यू, एंड यू कैन सी मी ऑन द टॉप। और इस टॉप पे साइकिलिंग का आनंद ही कुछ और है। ये आपको दिखा रहे हैं हम व्यू साइकिलिंग का। पैडलिंग, दिस इज द डे ऑफ पैडलिंग। यू कैन सी that lovely view of this paddling, and you can see me also. This is lovely nature beauty. You can see how this paddling is going on. I love to do it on every Sunday. Thank you दोस्तों, enjoy your day. आपका दिन शुभ हो, and enjoy this lovely mountain.